રાજકોટમાં થયેલા અગ્નિકાંડ બાદ સુરત મહાનગરપાલિકા દ્વારા ફાયર સેફ્ટીની સુવિધા એનઓસી અને સર્ટિફિકેટ ની તપાસ શરૂ કરવામાં આવી હતી જ્યાં પણ અભાવ જણાય ત્યાં સીલ મારવાની કામગીરી ખૂબ જ જોરશોરથી શરૂ કરી હતી જેના કારણે સુરતની રિંગ રોડ પર આવેલ ટેક્સટાઇલ માર્કેટની ખુબ જ મોટી સંખ્યામાં સીલ મારી દેવાતા આખરે હજારોની સંખ્યામાં વેપારીઓએ કર્યો છે સુરત મહાનગરપાલિકા દ્વારા એનો સર્ટિફિકેટના અભાવના કારણે ટેક્સટાઇલ માર્કેટની સીલ કરવાની શરૂઆત કરાઈ હતી છેલ્લા ત્રણ ચાર દિવસોની અંદર રિંગ રોડ વિસ્તારની ઘણી ખરી ટેક્સટાઇલ માર્કેટની દુકાનો અને આખે આખું માર્કેટ સીલ મારી દેવામાં આવ્યું હતું જેના કારણે વેપારીઓનો વેપાર અટપાઈ ગયો હતો આવકના સ્ત્રોત જ બંધ થઈ જતા વેપારીઓ દ્વારા જબરજસ્ત વિરોધ નોંધાવવામાં આવ્યો છે ત્યારે સવારે એકાએક જ વેપારીઓ રસ્તા પર ઉતરી આવ્યા હતા અને માર્કેટનું સીલ ખોલવા માટેની માંગણી શરૂ કરી હતી તેના કારણે રોડ પર ભયંકર ટ્રાફિક જામ સર્જાયો હતો હજારોની સંખ્યામાં વેપારીઓ રસ્તા પર ઉતરી આવતા સ્થિતિ નિયંત્રણની બહાર જતી દેખાઈ હતી मैं हिरापना मार्केट से हूँ आज मार्केट को नवा दसवा दिन है कम से कम और ये बंद करना कोई सोल्यूशन नहीं है चालू करेंगे तो हम अपने हिसाब से जो भी होगा जो सरकार डॉक्यूमेंट मांग रही है वो हम जमा करवा पाएंगे बंद करने से कुछ नहीं होना है आज लेबर वर्क रोड पे आ गया है मेरे खुद के दस स्टाफ थे जिसमें मैंने छह को छुट्टी दे दी है क्योंकि तो पगार नहीं है क्या करूंगा रोज रोज का खर्चा मैं कहाँ से बनना जी एस जीएसटी बनना सब तरह के टैक्स आ रहे हैं कोई सुनवाई नहीं है हम करीबन दस अधिकारियों के पास गए बड़े बड़े कि सबने हाथ झटक दिए कि हमारे हाथ में कुछ ही नहीं है हमारे हाथ में कुछ ही नहीं है ठीक है ये तो भी तो भी कोई जवाब देने को तैयार नहीं है तो हमें ये बताओ कि किसने बंद करवाया हम एस एम सी में गए तो बोलते हमारे हाथ में नहीं है कमिश्नर के पास गए हमारे हाथ में नहीं है कलेक्टर के पास गए कोई सुनने को बात तैयार नहीं है ये कोई बंद करना कोई सोल्यूशन नहीं है जब तक पूरा मार्केट नहीं खुलेगा जब तक कुछ नहीं होगा कितने दिन तक बंद रखोगे सब रोड पे आ गए सब धंधा खराब कर दिया है बंद रखने से क्या फायदा होगा भरत जैन कहाँ पे दुकान है हीरा बनना मार्केट क्या समस्या है अभी बहुत ही ज्यादा समस्या है दस दिन से पूरा मार्केट बंद है सभी व्यापारी भाई परेशान है कहीं से कोई गाइडलाइन भी नहीं मिल रही है और जो बिल्डरों ने गलती की है उसकी सजा व्यापारियों को आज भुगतनी पड़ रही है यहाँ पर प्रशासन अपनी गलतियाँ छुपा कर व्यापारियों के साथ गलत सलूक कर रहा है रात को 12 बजे आके मार्केट में सील लगा दिया गया है जहाँ पर पहले बिल्डरों ने बी नहीं लिया है या बिल्डरों ने कोई काम पूरा नहीं कराया है तो प्रशासन की जवाबदारी बनती है कि जब ना? आप बिल्डर को कोई भी सर्टिफिकेट देते हो या बी नहीं लिए तो उस समय आप उनको मार्केट ओपन करने के लिए परमिशन क्यों दे रहे हो और जब बिल्डर की गलती है तो आप व्यापारियों के ऊपर क्यों डाल रहे हो आप जाके बिल्डर को पकड़िए उनके ऊपर कार्यवाही कीजिए अभी आठ दिन से ज्यादा हो गया समय बंद होने का मार्केट को क्या दिक्कत आ रही है अभी बहुत ही ज्यादा दिक्कत आ रही है सभी व्यापारी भाई परेशान है व्यापार पूर्ण रूप से बंद तो है जीएसटी बढ़ना है टी बढ़ना है बाढ़ से पेमेंट नहीं आ रहा है बाड़गाँव के व्यापारियों के अंदर ये बात पूरी रूप से फूल गई है कि सूरत में सत्रह अठारह मार्केट बंद है बाड़गाम का व्यापारी यहाँ पर नहीं आ रहा है मार्केट में जो व्यापारी मार्केट खुले हैं उनको भी कहीं ना कहीं व्यापार का पूरा नुकसान हो रहा है और हमारा जो कपड़े का व्यापार होता है वो रोटेशन के ऊपर डिपेंड होता है तो जैसा हमारा व्यापार बंद रहे